हाय एवरीवन। आज मैं अपनी बहुत ही प्यारी सी दोस्त के पास आई हूँ, उसके घर। यहाँ से इतना सुंदर सनसेट का व्यू है, ये देखिए। एक्चुअली जितना सुंदर ये रियल में है मैं वो कैप्चर नहीं कर पा रही हूँ, लेकिन फिर भी मुझे लगा मैं आप लोगों से शेयर करूँ। तो ये देखिए, नीचे पूरा ट्रैफिक, बिल्डिंग से बिल्डिंग्स, एक्सप्रेसवे दिख रहा है, द्वारका एक्सप्रेसवे। तो हमारा यशोभूमि है, द्वारका एक्सप्रेसवे, ये देखिए। और ये हमारा प्यारा सा सनसेट का व्यू। ग्रीनरी भी देख लेते हैं। Here I am to my friend's place, मेरी बेस्टी। चलिए बाय फॉर नाउ, बाय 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 बाय।